रहा है जैसे वो खराब हो गया। बताओ घर का एसी बंद कर दो, नहीं जाएगा। एसी को ऐसे चलाते हैं तो पंखा चला रहे हैं। वहां से क्यों बंद कर रही है? बंद कर दो भैया, क्या भरोसा। हाँ क्योंकि उधर का चलेगा ना अभी। हाँ भैया इस कमरे में